आदित्य रंजन सर का मैथमेटिक्स रेलवे का बुक का रिव्यू करने का दिया है। कंप्लीट चैप्टर। टाइप वाइज क्वेश्चन दिया गया है। एक टाइप इसे कंप्लीट है, फिर अगला टाइप का प्रश्न दिया गया है, फिर थर्ड टाइप, फिर फोर्थ टाइप, 7 टाइप, 8 टाइप, 5 टाइप। मतलब क्वेश्चन को, लेटेस्ट क्वेश्चन को टाइप बाय टाइप बांट दिया गया है और इसके बाद इसका सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन दिया गया है।